क्यों ब्रेड खाई हो? बोलती नहीं, देखो कैसे मुंह घुमाते हैं। ब्रेड खाई? ब्रेड खाती हो? पूछ का हिला रही हो? हाँ कह रही हो, मुंह से बोलो ऐसे, ऐसे बोला करो, टैंग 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 टैंग, हाँ ना। तो बोला तो बैठो, नहीं बैठो, बैठ जाओ, बैठो यार, पीछे करो, पीछे चलो, पीछे चलो एकदम पीछे चलो, पीछे तो वहाँ खोपड़ी पे घुसी यार, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो। देख हाल तू बेचारे का, है तेरे बिना जीना भी के जीना पतलू? बन जा रे का। अबे यार ये मेरा कपड़ा ही गंदा कर दे रही है, मेरे पर ही चढ़ी जा रही है। अब पानी थोड़ी बरस रहा है जो हमारे पर चढ़ी जा रही है, जाओ। तेरे बिना कॉल हो रे ठीक कौन हाल मेरा। धीरे धीरे पूछ ला, इसे पूछ ला रही। अरे अंदर ना जाओ, नहीं आंटी देख लेंगी तो हमें चिल्लाएंगी, पता है। आंटी जी देख लेंगे, कहेंगे तुम ही इतना करती है तभी ये अंदर आते हैं, है ना, डांटेंगे हमको। बाहर आओ, आओ यहाँ पे आओ, चलो चलो बाहर।